दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि समय के साथ लोग कैसे बदल जाया करते हैं उसकी। समय के साथ जो लोग बदल जाया करते हैं उसकी बात करेंगे हम। वो प्यार मोहब्बत के अकीगजमन, वो प्यार मोहब्बत के अकीगजमन, अकीगजमन बोलते हैं जो बिलीव करते हैं, विश्वास करते हैं, उसको अकीगजमन बोलते हैं। वो प्यार मोहब्बत के अकीगजमन बड़ी जल्दी नफरत करना सीख गए। हम उनके थे, उन्हीं के रहे, और न जाने कब गैरों के होना सीख गए। हम उनके थे, उन्हीं के रहे, और वो न जाने कब गैरों के होना सीख गए। हम न वाकिफ थे, हम न वाकिफ थे उस बात से, हम न वाकिफ थे उस बात से कि लोग बदल भी जाया करते हैं। हम न वाकिफ थे उस बात से कि लोग बदल भी जाया करते हैं। वो खुली आंखों से, मतलब जो आंखों में किए, आंखों में आंखें डाल किए वादों से मुकर भी जाया करते हैं। हम ना न वाकिफ थे उस बात से कि लोग बदल भी जाया करते हैं। आंखों में आंखें डाल किए वादे से मुकर भी जाया करते हैं। अरे सदाएं आती थी, सदाएं आती थी जिनको हमारे सीने से। सदाएं का मतलब होता है आवाज़ें, मतलब जब कोई हमारे हार्ट को टच करता है, हार्ट के पास कान रखता है, तो उसको उसमें से कुछ आवाज़ें सुनाई देती है। मतलब कि अरे सदाएं आती थी जिनको हमारे सीने से, सदाएं आती थी जिनको हमारे सीने से, अब वो किसी और से लिपटना सीख गए। हम उनके थे, उन्हीं के रहे, और न जाने कब गैरों के होना सीख गए। हम तो उनके थे, हम तो सिर्फ उनके थे, पर क्या पता क्या हुआ कि वो किसी गैर के होना सीख गए। और दिल में आसिया बनाया था, फिर से, और दिल में आसिया बनाया था जिन्होंने, और दिल में आसिया बनाया था जिन्होंने, अब गुजरते हैं सामने से तो नजरें चुराना सीख गए। हम उनके थे, उन्हीं के रहे, और न जाने कब गैरों के होना सीख गए। हम ना वाकिफ थे, हम ना वाकिफ थे उस बात से कि वो चेहरे को साफ और दिल को मैला रखते हैं। हम ना वाकिफ थे उस बात से कि वो चेहरों को साफ और दिल को मैला रखते हैं। मतलब कि मेकअप बड़ा अच्छा करते हैं, पर अंदर की जो खूबसूरती है वो उनमें जरा भी नहीं थी। हम न वाकिफ थे उस बात से कि वो चेहरे को साफ दिल को मेला रखते हैं। कुछ हसीन लोग ऐसे भी होते हैं जो खिलौनों से नहीं, कुछ हसीन लोग ऐसे भी होते हैं जो खिलौनों से नहीं, जज्बात से खेला करते हैं। हम उनके थे, उन्हीं के रहे, और न जाने कब गैरों के होना सीख गए। कुछ हसीन लोग ऐसे भी होते हैं, कुछ हसीन लोग ऐसे भी होते हैं जो खिलौनों से नहीं, जज्बात से खेला करते हैं। अरे हम आशिक नादान थे, हम आशिक नादान थे, हम आशिक नादान थे, ता जिंदगी भीतर बाहर एक से रहे। हम आशिक नादान थे, ता जिंदगी भीतर बाहर एक से रहे, और वो कमबख्त बेवफाई करते करते, और वो कमबख्त बेवफाई करते करते रोजाना जिल्द बदलना सीख गए। बराबर, पार्टनर चेंज करवानी वात करे छे, रोज रोज नव। जे लोगों ने तुम्हारी कोई कदर नहीं, समथिंग, कोई लोग आपकी कदर नहीं करते हैं, ऐसा कि हम उनके थे, उन्हीं के रहे, और न जाने कब गैरों के होना सीख गए। हमने उनके साथ अर्श के सपने देखे थे। मतलब अर्श मतलब बोले तो आकाश। हमने उनके साथ अर्श के सपने देखे थे जब हुए हकीकत से रूबरू। हमने उनके साथ अर्श के सपने देखे थे जब हुए हकीकत से रूबरू, तो ख्वाहिश से कुचलना सीख गए। हम उनके थे, उन्हीं के रहे, न जाने कब वो गैरों के होना सीख गए। हम ना वाकिफ थे इस बात से, हम ना वाकिफ थे इस बात से कि वक्त हमारे इतना खिलाफ हो जाएगा। हम ना वाकिफ थे इस बात से कि वक्त हमारे इतना खिलाफ हो जाएगा कि उसकी मेहंदी में। हम ना वाकिफ थे इस बात से कि वक्त हमारे इतना खिलाफ हो जाएगा उसकी मेहंदी में, इस कदर बनाया अक्सर, मतलब उसकी मेहंदी में चुपके से बनाया वो अक्सर इस कदर गायब हो जाएगा। आजकल जो शादियाँ होती है, शादी में दुल्हन दूल्हे का एक नाम लिखती है, मतलब कि उसका जो भी अक्सर होता है, जैसे मेरा नाम रोहित है तो कोई आर लिखता है, समथिंग समथिंग जो भी नाम होता है तो वो लिखती है। तो उसी पे है कि वक्त हमारे इतना खिलाफ हो जाएगा कि उसकी मेहंदी में चुपके से बनाया वो आर अक्सर इस कदर साफ हो जाएगा कि हम इस कदर साफ हो जाएगा, मतलब वो नहीं लिखेगी कि हम उनके नाम का हर्फ हथेली पे नहीं दिल पर लिखना चाहते थे। हम उनके नाम का हर्फ हथेली पे नहीं दिल पर लिखना चाहते थे।
हम उनके नाम का हर्फ हथेली पे नहीं दिल पर लिखना चाहते थे। मतलब हर्फ बोले तो शब्द जो होता है ना, मतलब अक्षर नाम, और हम उनके नाम का हर्फ हथेली पे नहीं दिल पे लिखना चाहते थे, इसीलिए दर्द होता रहा हर्फ बनता रहा, इसीलिए दर्द होता रहा हर्फ बनता रहा, और हम दिल खुरेदना सीख गए। हम उनके थे उन्हीं के रहे, और न जाने कब घेरों के होना सीख गए। हम तो उस पे मरकर, हम उस पे मरकर जीना चाहते थे, हम उस पे मरकर जीना चाहते थे, हुए अलहदा। मतलब कोई पर किसी पे भी आप मरते हो, मतलब मर के भी जीने का कुछ मज़ा और होता है। मतलब कि उसके बिना आप एक पल भी नहीं रह सकते, आप उसके उस पर पूरे पूरा मतलब कि पूरे पूरा डिपेंड हो चुके हो, मतलब उसके बिना आप एक पल भी नहीं रह सकते। हम उन पे मरकर जीना चाहते थे, हम उन पे मरकर जीना चाहते थे, हुए अलहदा जब हमसे, हुए अलहदा वो हुए अलहदा जब हमसे, अलहदा मतलब कि दूर होना, वो जब हुए अलहदा हमसे जब से हमसे, तो जीते जी मरना सीख गए। फिर से कि हम उन पे मरकर भी जीना सीख गए, हम उन पे मरकर जीना चाहते थे, हम उन पे मरकर जीना चाहते थे, हुए अलहदा जब हम उससे, हुए अलहदा मतलब हुए दूर जब हम उनसे, तो जीते जी मरना सीख गए। हम उनके थे उन्हीं के रहे, न जाने कब वो किसी घेर के होना सीख गए। लास्ट तो हम ना वाकिफ थे उस बात से, हम ना वाकिफ थे उस बात से कि वो हमारे बिना भी जी सकते हैं, हम ना वाकिफ थे उस बात से कि वो हमारे बिना भी रह सकते हैं, जी सकते हैं, और वो उन्होंने हमसे कहे थे जो पसाने, हम ना वाकिफ थे उस बात से कि वो हमारे बिना भी रह सकते थे, जो फसाने उन्होंने हमसे कहे थे, जो फसाने उन्होंने हमसे कहे थे, उतनी शिद्दत से किसी और से भी कह सकते थे। हम ना वाकिफ थे उस बात से कि वो हमारे बिना भी जी सकते थे, उन्होंने कहे थे जो फसाने हमसे, इतनी शिद्दत से किसी और को भी कह सकते हैं। हमने तो सोना समझ पकड़ रखा था उसको, हमने तो सोना समझ पकड़े रखा था उसको, और वो नकम्बक धूल निकले हाथों से फिसलना सीख गए। मतलब सोना मतलब कोई कीमती चीज, हमने उसका जो मोल है इतना सारा बढ़ाया था, इतना बढ़ाया था को उसको गुरूर आ गया था, और वो साला मिट्टी निकला कि उसका कोई भी मोल नहीं रहा। बराबर, हम उनके थे उन्हीं के रहे, न जाने वो कब घेरों के होना सीख गए। हम कुछ देर, लास्ट जो गजल का शेर होता है कि हम कुछ देर क्या दूर जो हुए उनसे, हम कुछ देर जो क्या जो दूर हुए उनसे, हम कुछ देर क्या जो दूर हुए उनसे, और वो हमारे बिना ही रहना सीख गए। हम कुछ देर क्या दूर रहे उनसे, और वो हमारे बिना ही रहना सीख गए। हम उनके थे उन्हीं के रहे, हम उनके थे उन्हीं के रहे, और न जाने कब गहरों के होना सीख गए। तो दोस्तों, ये गज़ल जो जय ओझा मेरी लिखी हुई नहीं है, जैसे तो मैं खुद लिखता हूँ अच्छी, लेकिन मुझे बेस्ट में से बेस्ट गज़ल लगी, इसलिए मेरी चैनल पे मैं आप सबको सुनाना चाहता हूँ। ये जय ओझा करके कोई राइटर है, मैं जानता नहीं हूँ उसको कौन है, कैसा लिखता है, कैसा करता है, मेरे को कुछ पता नहीं है, लेकिन बहुत बढ़िया लिखा है। खूब खूब धन्यवाद कहना चाहूँगा मैं जय भाई को। जय हिंद, गुड नाइट।